जेड़े मुर्शिद वाले बैठे उधर हाथ चुक के बोलो सुभान अल्लाह। नहीं मजा आया जरा गज के बोलो सुभान अल्लाह। अज मुर्शिद तेरी दीद होवे, अज मुर्शिद तेरी दीद होवे, तेरी दीद होवे साडी ईद होवे, तेरी दीद हो
उस तशरीफ लाइन आपने दावत दी, उन्होंने बयान फरमाया भी हजूर ने दौर ने विच 82 नाथान है जड़े हजूर दी नाता पढ़ने वाले। हुण अगली गल सुननी जोगी, तवज्जो करनी जोगी, बस मेरी गल मुख्तसर है कि तवज्जो करना। हजूर दुनिया को विसाल फरमा गए, अपने रोज़ा मुबारक के अंदर तशरीफ फरमा हो गए। लोग आखा हुण लोग घर च नाता पढ़सन हजूर किथे वैसन, हजूर नी आमद हुण भी आने जी हजूर रोज़े जो सुनने अड्डा ते दिल आना भी हजूर चावन ते इत्थे भूख छाछते भी आ सकदे। बोलो ना यार ऐं ते नहीं ना हाथ उठा के आखो जरा सुभान अल्लाह। किंग आ सकने सुनो तवज्जो करो। इमाम बोसीरी रहमतुल्लाह अलैह उन्होंने लिखा मौला यसल्ले वसल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरुल खल्क़ि कुल्लिहिम। खालिद बह गया परेशान राती सुनते अख लगी तो किस्मत जागी मदीने वाले ख्वाब जाए। फरमाया मैंने गुलाम क्यों परेशान है, हजूर
वो मसला भी बयान किया है। अमूमन अड़े लोग जनाजे में शामिल होने, जनाजा तैयार है, ऐलान होना जी बंदा 5 मिनट जी और लाहौरों बंदे आने पैन जी 5 मिनट इंतजार करो। मैं सगरों महफिल करके आया, अशरफा मैं आखा भाई मैं वुजू करना, तो जेड़े लाहौरों आना पिया उस वुजू किथे कीता उसने? जिले जनाजे को आने ना गड्डी रुके ने उन्होंने जी आओ आओ जल्दी करो जी ना, टुटे इंतजार पे थी ना।